खांसी सिरप सेफ? अभी नहीं। हर माँ बाप मानते हैं ओटीसी कॉफ सिरप बच्चों के लिए सेफ है, पर कुछ बैचों में डाइथिलीन ग्लाइकॉल DEG और इथिलीन ग्लाइकॉल EG पाए गए। ये जहर है। WHO ने चेतावनी दी है, इनसे किडनी फेलियर, यहाँ तक कि मौत का खतरा है। तो क्या करें? डॉक्टर की सलाह के बिना कोई सिरप न दे। लेबल चेक करें, प्रोपाइलीन ग्लाइकॉल और ग्लाइसरीन ठीक है, DEG EG नहीं। MFD EXP और बैच नंबर जरूर देखें। ये वीडियो हर माता पिता के साथ शेयर करें। फॉलो AMITHVS मेडिसिन और अपने बच्चों को सुरक्षित रखें।